कफ ऑफ द ट्रथ, कफ ऑफ द ट्रथ, सच सच बताना, असलियत में बताना, जेन्युइन बात बताना। सेंटेंस बना के देखते हैं। अच्छा, सच सच बताना, तुमने इस डील में कितने रुपए कमाए? वेल, कप ऑफ द ट्रथ, हाउ मच मनी डिड यू अर्न इन दिस डील? गाइज लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और एक सेंटेंस खुद बनाएंगे कमेंट सेक्शन में जाके।